हेलो दोस्तों, आज एक नया वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में दिखाएंगे एक नया पीसी बिल्ड कैसे करें। ये पीसी गेमिंग पीसी है और वीडियो एडिटिंग के लिए है। मैं पर्सनल मेरा वीडियो एडिटिंग काम के लिए मैं इस कंपोनेंट्स को ख़रीदे और इस पीसी को मैं खुद से असेंबल करेंगे। जो लोग नए हैं, मतलब नए जानते हैं कैसे पीसी असेंबल करें। पीसी असेंबल करना बहुत ईजी है। आप लोग मेरा इस वीडियो में देखेंगे स्टेप बाय स्टेप, तो पूरा आपको समझ में आ जाएगा। पीसी बिल्ड करना बहुत बड़ी काम नहीं है, बहुत आसान चीज़ है। लेकिन हाँ, कुछ कुछ चीज़ में आपको गौर से ध्यान रखना है, और जो चीज़ गौर से ध्यान रखना है मैं वीडियो के अंदर में बोल देंगे। उस चीज़ को थोड़ा सावधानी बरतना है, नहीं तो आपका कंपोनेंट्स ख़राब हो जाएगा। आज मैं पीसी बिल्ड करने के लिए मैं लिए हैं एक चिपट्रॉनिक्स का मीड टावर कैबिनेट लिए हैं, और मदरबोर्ड लिए हैं टोमाहॉक्स मैक्स B450 जो MSI का कंपनी का है। और मैं राइजन 7 लिए, और ये है 2700X, और ग्राफिक्स कार्ड मेरा है 63 सुपर जो पहले वीडियो में अनबॉक्सिंग किए थे। और PSU लिए हैं गीगाबाइट का 550 वाट का, ये 80+ रेटिंग है। और M.2 लिए हैं 240 GB का, और कॉर्सर का रैम लिए हैं, 2 स्टिक लिए हैं, एक 8 GB का लिए हैं 3200 mAh का, और एक तो लिए हैं 16 GB का 3000 mAh का, और ये 2 TB है सेगेट का तरफ से हार्ड डिस्क। चलिए आप ये पीसी असेंबल करके देखते हैं। पहले सब हटा देते हैं। पहले हमको लगेगा कि मदरबोर्ड ओपन कर लेते हैं। हालांकि इस मदरबोर्ड को मैं रिपेयरिंग करने दिए थे, क्योंकि नया मदरबोर्ड में कुछ प्रॉब्लम आ गया था। सब निकाल लेने के बाद बॉक्स कहीं कर दो, और ये इस बॉक्स का ऊपर ही रख के मैं वॉश से इंस्टॉल करेंगे। अब मैं प्रोसेसर खोल लेंगे। प्रोसेसर खोलने के लिए ये है मेरा मेन प्रोसेसर। ये है फ़ैन, CPU का फ़ैन। इसको फ़िलहाल मैं अभी साइड में रख दे रहे हैं। इसका तो 8 GB का सब केबल वगैरह है। सबसे पहले हमको एक प्रोसेसर खोलना पड़ेगा। ये प्रोसेसर लगाना सबसे कठिन
कठिन मतलब सावधानी है, कठिन नहीं है उतना, सावधानी से खोलना है इसको, क्योंकि इसके पीछे जो पिन है एक भी टेढ़ा हो जाएगा तो सही से इसको सॉकेट में नहीं लगेगा। अब इसको लगाने का टाइम हमको सावधानी से थोड़ा देखना है। सबसे पहले इसको मैं ओपन कर लेंगे। ओपन कर लिए। अब देखिए प्रोसेसर को खोलें, इसी को सावधानी से लगाना है, यही है और कुछ नहीं। इसको पिन में हाथ देना नहीं है, एकदम जो भी हाथ देना है तो साइड में हाथ दिए। और ये है मेरा प्रोसेसर, देखिए लिखा आ रहा है क्या नहीं हमको पता नहीं, देखिए लिखा है AMD Ryzen 7 2700X। अब इसको लगाना है। ये जो कोना है दिखाई दे रहा है, इस कोना में, इस कोना का संग इस कोना जो सफ़ेद कलर है वो मैच करना चाहिए और इसको आराम से रख देना चाहिए। देखिए मैं कैसे रख रहा हूँ, आप लोग थोड़ा देख लीजिए आराम से, जो लोग नए हैं। देखिए छोड़ दिए, देखिए आराम से बैठ गया, कोई हिल नहीं रहा है। इसको रखना है इस कोना से मैच करके, प्रोसेसर कोना और ये सफ़ेद वाला कोना है मदरबोर्ड की तरफ से, डायरेक्शन है। रखने के बाद इसको आराम से यहीं पे रख देना है, बैठ गया। देखिए प्रोसेसर अब तो सेट हो गया। देखिए अब इसका ऊपर करना क्या है, इसका ऊपर करना है इसको बैठा देना है, CPU फैन को पहले बैठा देना है। पहले मैं CPU एक बार लगाए थे क्योंकि मदरबोर्ड का प्रॉब्लम था, इसलिए मैं जो इसका दिया हुआ जो इसका पेस्ट था हीट सिंक पेस्ट, वो हीट सिंक पेस्ट उस टाइम यूज़ हो गया था, इसलिए उसको मैं ये नया हीट सिंक है, अलग से खरीदे हैं। इसको देना ज़रूरी है हल्का करके, इसको ज़्यादा देंगे तो बेसिकली प्रॉब्लम होगा। इसको कम देना है जो काम चल जाए। अब इसको बैठा देना है, इसको बैठाना बड़ी आसान है। पहले बोर्ड को मैं घुमा लेते हैं। ये दोनों क्लिप है, यहाँ एक तो क्लिप है और यहाँ एक तो क्लिप है, ये देखिए क्लिप है, ये दोनों क्लिप यहाँ से अटक जाएगा। पहले मैं इस फल का थोड़ा रब कर रहे हैं, क्योंकि हल्का कर रहे हैं, क्योंकि इसका जो पेस्ट है ज़्यादा बाहर ना निकले। रब हो गया।
इधर वाला एक घाट लग गया, आवाज़ हुआ, और इधर वाला घाट को भी यहाँ से लगा देना है। बड़े आसान तरीका है, लग गया। और ये जो सब लोग देख रहे हैं, इसका जो डंडा यहाँ है, इसको सीधा ये कर देना है, घुमा के कर देना है बस। देखिए ये पूरा पूरी लग गया। देखिए ये पूरा पूरी लग गया। ये डंडा जो है इधर आएगा, इधर आएगा, इसको इधर घुमा देना है तो पूरा पूरी फिट हो जाएगा यहाँ से। ये प्रोसेसर का मेरा काम हो गया, ये मेन इम्पोर्टेंट काम था। अब है रैम लगाना। रैम लगाने के लिए ए बीट देख लेना है। मेरा जैसे 2 स्टिक है, इसलिए मैं पहला वाला स्टिक में लगाएंगे, सेकेंड वाला स्टिक में लगाएंगे, और या चौथा वाला स्टिक में लगाएंगे। इसको देख के लगाना है, मतलब इस एक घाट को इस घाट से मैच करना है। रैम उल्टा नहीं लगेगा, जो भी लगेगा कंप्यूटर का हर पार्ट्स उल्टा नहीं लगता है, जो लगेगा सीधा ही लगेगा। देखिए बैठ गया। दूसरा रैम भी स्टिक में मैं लगा दें। इस चौथा वाला में लगाएंगे। रैम स्लॉट लग गया। अब बारी है M.2 SSD लगाने के लिए। यह है M.2। लेकिन इसको लगाने के लिए आपको छोटा एक स्क्रू ड्राइवर दुकान से खरीद लेना है। छोटा ही स्क्रू ड्राइवर खरीद लेना है इस टाइप का। पहले इसको यहाँ लगा देंगे। हल्का करके प्रेस करेंगे, चल जाएगा। ये बैठ गया वहाँ। अब मदरबोर्ड का संग ये स्क्रू आता है M.2 का। ये M.2 स्क्रू देखिए लिखा है M.2 स्क्रू। ये स्क्रू छोटा है, ये मदरबोर्ड का संग ही आता है। इसको अब यहाँ थोड़ा प्रेस करो, प्रेस करके इसको लगा देना है। ये हो गया, दोनों काम मेरा हो गया। रैम भी लग गया और M.2 लग गया। इसके बाद लगाए, इसको बाद इसको मैं ऐसा हटा देते हैं।
उसके बाद मैं CPU का जो ये है केबल लगा देते हैं। CPU का केबल यहीं पे है। अब जितना केबल है सब ऐसा ऐसे लगा देना है। देखिए लग गया CPU का केबल। उसके बाद लगाना है ये सब 8 GB का CPU का जो 8 GB है उसी का सब केबल है। सब उल्टा नहीं लगेगा, जो भी लगेगा तो सीधा ही लगेगा। ये लग गया। ये मेरा काम हो गया इधर वाला। अब इसको साइड में रखते हैं, इसको फिटिंग करेंगे पैनल बोर्ड का संग कैबिनेट में। पहले कैबिनेट खोल लेते हैं। एक कैबिनेट का कांच ग्लास खोल लेते हैं। एक ग्लास को यहाँ रख देते हैं। ग्लास खोलने के बाद बैक पैनल पहले लगा देते हैं। बैक पैनल आराम से लग गया। और बस अब इस अब एक एक करके सब इसको इसमें डाल देना है, लगा देना है।
सब सेट हो गया। और एक एक करके सब स्क्रू लगा देना इसके अंदर। टोटल स्क्रूज है 1 2 3 4 5 6 7 8 9। टोटल 9 को स्क्रू इस मदरबोर्ड में अटना है। वो स्क्रू फिटिंग हो गया। इसके बाद मैं इसके अंदर एक फिटिंग कर देंगे SMPS को।
एक केबल वगैरह है। पहले हार्ड डिस्क को इसके अंदर फिट कर दें। इसके बाद फीडिंग करना है इसका अंदर SMPS को। ये पावर सप्लाई पहले इसको इंस्टॉल कर लें। इसको मैं इधर से करें क्योंकि हवा कम से कम नीचे की तरफ निकले और इसको ऊपर रहे। सब टाइट कर दिए। टाइट करने के बाद सब जितना वायर है सब वायर को सावधानी से जोड़ देना है। पहले मदरबोर्ड का जो ये मेन पावर सप्लाई है इसको पहले इंस्टॉल करना है।
उसके बाद जितना वायर है सब आस्ते आस्ते देख के जोड़ लेना है। सीपीयू का वायर जोड़ देना है। अब तक इस पीसी में सब मैं तार जितना वायर था सब वायर जोड़ दिए हैं। अब कोई भी वायर सिर्फ अब जीपीयू ग्राफिक्स का इंस्टॉल करेंगे। ये पीछे से जितना होगा सब पीछे से ले, जितना हो सके उतना केबल पीएसयू का यहाँ से अंदर से लेके आना है, लेकिन सावधानी देख के जो कोई भी केबल दब ना जाए, कट ना जाए या चाप में प्रेशर में टूट ना जाए, उसको देख के सावधानी से करना है। और उसके बाद मेरा वायर थोड़ा कनेक्शन प्रॉब्लम हो रहा था तो बीच में से मैं थोड़ा कट यहाँ काटे हैं, प्लस से काट लिए। काटने के बाद इसको थोड़ा पेपर से मोड़ दिए, क्योंकि इसका जो वायर है जो कट ना जाए, इसी कट जाएगा तो शॉर्ट हो जाएगा तो इसी में प्रॉब्लम आएगा। इसलिए मैं इस यहाँ से थोड़ा काट लिए, प्लस से कट लिए। ये पूरा कट गया, यहाँ से जितना वायर था आराम से निकाल लिए। अब इस पर इंस्टॉल करेंगे ग्राफिक्स कार्ड। आप लोग कभी पीसी बिल्ड करेंगे तो जब ATX मदरबोर्ड खरीदेंगे तो ATX मदरबोर्ड में मिड टावर जो कैबिनेट आता है उसमें थोड़ा दिक्कत होता है, शॉर्ट स्पेस होता है। देखिए स्पेस एकदम नहीं है, बराबर है। लेकिन फुल ATX मतलब मिड टावर ATX कैबिनेट खरीदने से ये शॉर्टेज होता है, और आप फुल टावर ATX कैबिनेट खरीदेंगे तो ये आपका दिक्कत नहीं आएगा। जैसे हमको कटने पड़ा यहाँ, जैसे यहाँ हमको कटने पड़ा, ये वाला कटिंग हमको करने नहीं पड़ता, फुल ATX होता। अभी जो है फ़िलहाल जो मैं ख़रीद लिया है इसको तो करना ही पड़ेगा। लेकिन और दूसरा दिक्कत नहीं है, लेकिन जो वायर जो कर रहे थे वायर कनेक्शन में थोड़ा दिक्कत हो रहा था। चलो अभी इसको GPU को इंस्टॉल करके देखें। GPU हर वक्त कोशिश करेंगे ऊपर ए फर्स्ट वाला पोर्ट में लगाने के लिए, और वहाँ नहीं सही बैठेगा तो सेकेंड ऑप्शन तो है ही। अब देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन में बैठता है कि नहीं है। पहले हमको तो इसको खोलना पड़ेगा। नहीं, इस वायर थोड़ा ऊपर से लाना पड़ेगा।
इस वायर को ऊपर से लाने पड़ेगा। हमको ये दोनों तोड़ने पड़ेगा। इसको घुमाएंगे तो टूट जाएगा। अब इसको आराम से यहाँ प्रेशर से लगा देना है, हल्का करके। कोई ज़्यादा प्रेशर नहीं, हल्का प्रेशर देंगे तो लग जाएगा। ये लग गया। अब इसमें स्क्रू टाइट कर देते हैं। यहाँ बहुत स्क्रू है, स्क्रू पावर सप्लाई का ये केबल है। इस केबल को इसका अंदर ये, इसमें 8 पिन है। ये टोटल 6 है, लेकिन इसको और जोड़ा हुआ है साइड से। इसको देख करके लगा के, देखिए टोटल 8 पिन हो रहा है। यहाँ 8 पिन है, लग जाएगा यहाँ पे। हमको इसको लगा देते हैं, जो तार साइज करने में अच्छा लगेगा। फुल्ली लग गया। अब थोड़ा चेक कर लेंगे कोई भी वायर छूट गया कि नहीं। अब पावर सप्लाई का अब पावर का स्विच दिए हैं और यहाँ का स्विच ऑन करके देखें। अब ये कंप्लीट चल रहा है, मतलब पीसी ठीक है, एकदम परफेक्ट। तो वीडियो अभी तक यहीं ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे अगला वीडियो में। तब तक के लिए, ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग को मेरा वीडियो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।